कफ सिरप पर एक्शन मोड रे केंद्र पिला जीवन जीवा पर चेतिले सरकार खूब शीघ्र औषध नहीं केंद्र आणिब नुआ आईन। कफ सिरप कांड पर निदरू उठिचंती केंद्र सरकार। मध्य प्रदेश और राजस्थान में विषाक्त कफ सिरप रे कुनी कुनी पिला जीवन जीवा घटना सारा देश में हईचई सृष्टि करथिला। औषध लिखिथिबा डाक्तर और औषध कंपानीर मालिक को गिरफ करने पर एबे केंद्र सरकार आउ एक बड़ पदक्षेप नेबाकू जाउछि। औषध और प्रसाधन सामग्रीर गुणवत्ता तदारक एवं जांच करने पर केंद्र सरकार एक नूतन आईन आनिबाकू जाउछन्ति। गत किछि दिन भितरे मध्य प्रदेश छिंदवाड़ा जिले में कफ सिरप पीवा पर अनेक पिलांक मृत्यु होइछि। तदंतरु जनापड़ी सिरप रे डाइथाइलिन ग्लाइकल नामक एक विषाक्त रासायनिक पदार्थ थिला। एही घटना देशर औषध उत्पादन व्यवस्था एवं निरीक्षण प्रणाली उपरे बड़ प्रश्न छिड़ा करिछि। सरकार को घोषणा मुताबक खूब शीघ्र एक नूतन औषध चिकित्सा उपकरण आईन अणाजिबो, जहाँ 1940 मसीह प्रचलित पुराना औषध आईन ठारू कड़ाकड़ी भाव पालन हेबो। नुआ औषध आईन रे औषधर गुणवत्ता उपरे कड़ा नजर रहिबो। एबेठारू समस्त औषध विशेषकर कफ सिरप एवं इंजेक्शन गुड़िकर गुणवत्ता जांच कराजिबो। जदि कौनसी औषध रे सामान्य परिमाण रे विषाक्त पदार्थ मिले तेबे औषध कंपानीर लाइसेंस बातिल कराजिबो। सेहीपरि सीटीएस को पाखरे एबे अधिक क्षमता रहिबो, जहा द्वारा तुरंत कार्यानुष्ठान ग्रहण करने सक्षम हेबो। नकली भेजाल किंबा निम्नमानर औषध बिक्री करुवा लोकों विरुद्ध रे सीधा सड़क कार्यानुष्ठान ग्रहण कराजिबो एवं दोषी साब्यस्त होइतवा लोकों को तुरंत गिरफ कराजिबा सह आईन अनुଯାयी दंड एवं जरिमाना कराजिबो। खाली एतिकी नुहे, लाइसेंस प्रक्रिया संपूर्ण डिजिटाइजेशन कराजिबो। पूर्व औषध लाइसेंस प्रक्रिया विलंब एवं फाइल संबंधी असुविधा हेउतिला, जहा फल दुर्नीतिर अभियोग आसुला। हेले एबेठारू स्वच्छता गुरुत्व देई समस्त कार्य ऑनलाइन रे कराजिबो। ब्यूरो रिपोर्ट, कनक डिजिटल।